मित्रों नमस्कार। सिद्ध आयुर्वेद चैनल पर आपका स्वागत है। और लीजिए अनुभूत नुस्खों की इसी कड़ी में एक और बहुत पुरानी आयुर्वेदिक पद्धति आप सभी ने सुना होगा। जोशांदा, जोशांदा जिसे बोलते हैं, ये एक कुछ जड़ी बूटियों का मिश्रण आता है जो पहले पैकेट में किराना शॉप में भी मिल जाया करता था बहुत सरलता से, और प्रत्येक व्यक्ति इसको वहां से खरीद कर उसका काढ़ा बनाकर पी लिया करते थे। परंतु आज सभी लोग उसको भूल चुके हैं और वो अभी पंसारी के यहाँ भी पैकेट बंद नहीं मिलता, कहीं कहीं मिल भी जाता है। जोशांदा आप सभी ने सुना होगा। सर्दी खांसी जुकाम के लिए पेटेंट औषध है और नजला चाहे कितना भी पुराना क्यों ना हो, उसको समाप्त करने के लिए केवल जोशांदा ही काफी है। यदि किसी को दमा का रोग भी है तो उसमें भी ये बहुत लाभकारी होता है और अन्य औषधियों के साथ अनुपान के रूप में जोशांदा का प्रयोग किया जा सकता है। किसी का गला खराब हो गया है, गले में दर्द है, बहुत पुराना नजला है, बार बार खांसी जुकाम से पीड़ित हो जाता है व्यक्ति, आंखों से भी पानी आने लगता है, बार बार छींकें आती हैं, नाक बहने लग जाता है और अक्सर बच्चों को भी इस प्रकार होता है, तो जोशांदा उसमें बहुत ही लाभकारी सिद्ध होता है। और इसको आप घर पर स्वयं बना सकते हैं। यदि आपको पैकेट बंद जोशांदा नहीं मिल रहा है तो आप इसको घर पर स्वयं तैयार कर सकते हैं। पुराने समय में ये एक बहुत पेटेंट औषध मानी जाती थी और प्रत्येक वैद्य हकीम इसको अपने दवाखाने में रखते थे और अपने रोगियों को प्रयोग कराते थे। परंतु आजकल सब आधुनिकता में आ गए हैं और पुरानी चीजों को भूलते जा रहे हैं। तो आज मैं आपको जोशांदा के विषय में बताऊंगा। एक कमेंट में भी एक भाई ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि वह जी जोशांदा के विषय में भी कुछ चर्चा कीजिए। तो इसमें जो द्रव्य प्रयोग किए जाते हैं वो आप नोट कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले हमको लेना है गुल वनफ्सा। ये सब औषधियां आपको पंसारी के यहां मिल जाएंगी, वो रखते हैं सब अभी भी। और गाव जमा, मुलैठी और खतनी, ये चार द्रव्य आपको 10-10 ग्राम की मात्रा में लेने हैं। चारों को 10-10 ग्राम लेना है, 40 ग्राम हो जाएगा। और इसमें मिलाना है लिसोड़ा। लिसोड़ा सभी जानते हैं, कई जगह इसको रेटा भी बोलते हैं। उस पर गोल गोल वो लगते हैं और जब इसको हम तोड़ते हैं तो इसमें से गोंद जैसा चिपचिपा पदार्थ निकलता है, उसको लिसोड़ा बोलते हैं। तो लिसोड़ा आपको लेना है 50 ग्राम। और उन्नाव ये भी आपको मिल जाएगा, ये लेना है 25 ग्राम। तो इस प्रकार से ये सारा मिला करके 115 ग्राम हो जाता है। और इसको आप कूट पीस करके दरदरा तैयार कर लीजिए। जव कूट करना है, बारीक चूर्ण नहीं बनाना है। और जब कभी किसी भी व्यक्ति को नजला जुकाम खांसी इस प्रकार की कोई व्याधि सताती है तो आपको इसमें से 25 ग्राम की मात्रा लेनी है और 250 मिलीलीटर पानी में डाल करके इसको हल्की हल्की आंच पर पकाना है। जब पकते पकते ये आधा रह जाए, लगभग 170-175 मिलीलीटर या 125 मिलीलीटर रहना चाहिए वैसे, लेकिन 150 तक भी यदि शेष रह जाता है तो आप इसको बारीक कपड़े से छान करके, और जब ये छान करके काढ़ा आ जाएगा तो इसमें आवश्यकता के अनुसार आप मीठा मिला सकते हैं। यदि आप चाहे तो गुड़ भी मिला सकते हैं, यदि आप चाहे तो इसमें चीनी भी मिला सकते हैं। तो इसको मीठा कर लीजिए और दिन में इसी प्रकार से पका करके इसको कम से कम 3 बार पिए। और तीसरा जो डोज है वो रात को सोते समय लें, आपको पूर्ण आराम आएगा। कैसा भी सर्दी जुकाम खांसी नजला क्यों ना हो, कितना भी पुराना नजला क्यों ना हो, समाप्त हो जाएगा अकेला जोशांदे से ही। आप इस पर विश्वास करें और इसको बनाकर घर में रखें। और सर्दी के मौसम में अक्सर ये बहुत ही काम आने वाली दवा है। बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, स्त्री हो, पुरुष हो, सबको ठंड में
इसका प्रयोग कराएं। और यदि आप इसको लेते रहेंगे तो आपकी प्रतिरोधात्मक शक्ति भी बढ़ती है। सर्दी में किसी भी प्रकार का फ्लू आपके शरीर पर आक्रमण नहीं कर पाएगा। तो इस प्रकार से इसका लाभ उठाएं। भाइयों बहनों, चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं ताकि ये महत्वपूर्ण नुस्खे आपको सबसे पहले प्राप्त हों। और वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखा करें और वीडियो को लाइक भी किया करें, शेयर भी करें आपस में, ताकि आयुर्वेद का अधिक से अधिक प्रचार और प्रसार हो सके और हमारा पूरा भारत इससे लाभ उठा सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।